रेलवे आसिला 10ମ पास नुआ निजुक्ति साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे तरफ ओडिशार सबु जिल्लार उभय महिला पुरुष मानक वारमैन वेल्डर स्टेनोग्राफर पेंटर प्लम्बर मेकानिकल फिटर इलेक्ट्रीशियन कारपेंटर रे टोटाल 733 गुटी पदवी रही जार आरंभ तारीख ऑनलाइन माध्यम 12 मार्च रु एवं शेष तारीख रही ऑनलाइन माध्यम 13 एप्रिल। कैंडिडेट मिनिमम बयस रही 15 वर्ष अधिकतम बयस 24 वर्ष रही एवं क्वालिफिकेशन रही 10ମ द्वादश आईटीआई। दरमा रही 7,000 ରୁ 12,000 टଙ୍କା प्रति मास। सिलेक्शन प्रोसेस मार्क बेसिस रे कौन एग्जाम नहीं। पीडीएफ पाई कमेंट रे लिखंतु पीडीएफ सांग मानकु शेयर करंतु।